आज हम जाएंगे गुजरात। गुजरात की मतलब वापी बॉर्डर पे जाएंगे। और भाई अभी निकल चुके हैं हम लोग। पहले फ्यूल भरा के निकलेंगे, पहले पेट्रोल पंप पहुँचते हैं, पहले हमारे लाडो को थोड़ा कुछ खिलाना पड़ेगा, पिलाना पड़ेगा, तभी आगे हमको लेके चलेगी। और अभी रात का टाइम है, ठंड के टाइम है, 6 बज जाएंगे तो भी 7 बजे के बाद सुबह होती है हमारी मैकडॉग की लाइट्स। तो पासिंग लाइट देता हूँ। मौसम भाई क्या लाइट है इसकी। बोल रहे हैं 10 मिनट लगेगा क्योंकि वो पेट्रोल भी वो टैंक फिल करके गया है और पूरी तरह से ओपन नहीं हुआ है। हमारी बाइक भी यहीं खड़ी है 10-15 मिनट के लिए, तब तक हमारे अर्जुन भाई भी साथ में आ जाएंगे। अर्जुन भाई का भी वेट करना पड़ेगा। भाई को कॉल करके बोल देता हूँ भाई इधर ही खड़ा हूँ मैं बीकेसी के पेट्रोल पंप पे। या इनका फ्यूल थोड़ा अच्छा रहता है और थोड़ा साफ़ रहता है और एवरेज भी अच्छा मिलता है। लगता है भाई ने अभी फ्यूल डाल के चेक किया है, अभी बस किया इन या शायद। फाइनली हमारा अर्जुन भाई भी आ चुके हैं। अभी दोनों की मिलकर राइड होगी साथ में। अभी अर्जुन भाई फिल अप करा रहे, इसके बाद हमें कराना है। और भाई को मैंने बोल दिया फुल टैंक करा के रखे। हम लोग कार्ड करने वाले थे अमेरिकन एक्सप्रेस। हाँ कार्ड करने वाले थे, लेकिन कार्ड नहीं करेंगे, कैश करेंगे। और ये नकली कार्ड नहीं असली कार्ड, इस पर मेरा नाम भी है, आप देख सकते हैं। और अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड है ये। वीडियो के यूट्यूब में जाता है। हाँ। ओके। आपका नाम क्या सर? प्रवीण कदम। प्रवीण कदम ने हमारा एक चैनल सब्सक्राइब कर लिया है। थैंक यू परसों। चल मुझे ग्लव्स पर गा लो। अभी अर्जुन भाई तैयारी कर रहे हैं। अर्जुन भाई कुछ बोलना चाहते? भाई का भी चैनल है अर्जुन शर्मा नाम से, आप भी इनका चैनल सब्सक्राइब कर लेना। हाय हाय दोनों की हिमालयन एक नंबर दिख रही है भाई साहब। जय राजस्थान, जय महाराष्ट्र। क्या देख रही है आगे से पीछे से, लेफ्ट साइड में हमारी बातें हो रही है। चलो अर्जुन भाई चले गया। उन भाई का नाम भी अर्जुन है, मेरा नाम भी अर्जुन है। आई एम पार्ट 1 पार्ट 2 ऐसा लग रहा है। हम लीड कर रहे हैं तो आगे हमको ही चलना है, रास्ता बताना है क्या है, पोर्ट होल, ये सब इशारे करने पड़ेंगे। और सकाड़ी सुबह राइडर ऐसे से मिल रहे हैं हमको, क्या पता है आपको खुद ही दिखाऊंगा मैं। भाई का कॉल आया था, भाई बोलते टोल नाके पे खड़ा हूँ दहीसर के। दहीसर तो हम आ चुके हैं लेकिन भाई दिख रहे नहीं है। अर्जुन भाई आगे निकल चुके हैं। भाई हम लोग रेस नहीं कर रहे हैं, वो एकदम लीन करके चल रहे हैं। ओ भाई साहब क्या हुआ? अरे 100 किलोमीटर तक हाल बाद में मैप लगा हुई हो। काम चल रहा है, नीचे सड़क आधी बनी हुई है, इधर ऊपर आधी बनी हुई है। क्या मतलब है सड़क का? कहना क्या चाहते हैं, ऐसा सीन हो गया है भाई। हमारे आगे चल रही जीटी
बड़ी गाड़ी हो, कितनी हेवी हो जाए, कितनी सीसी की हो जाए, ट्रैफिक में सबको रुकना पड़ता है, एक ही स्पीड में चलना पड़ता है। भाई नीचे तो उतार दिए, लेकिन ऊपर चढ़ा पाएगा कि नहीं चढ़ा पाएगा, वो डर लग रहा है अभी। फंस गए। ऊपर चढ़ने का रास्ता है क्या? ऊपर चढ़ने का है। भाई का कॉल आया था, बोलते भाई किधर हो? मैं बोला भाई ट्रैफिक में फंस गया हूँ बहुत मजबूत। अभी मेरा अभी रोड खाली मिल रहा है, मस्त मजबूत चल रहा हूँ। लेकिन बीच में एक से एक राइडर मिले। हाँ, कावासाकी जेन 100, 900, इंटरसेप्टर, जीटी सब राइडर मिले, और सब लोग एडवेंचर बाइक भी बहुत मिली सुजुकी की। अरे बाप रे, बुलेट चलो। भाइयों 9 बज चुके हैं अभी, और 9 बजे हम तो खाली तलाशी पहुंचे अभी तक। बोला नॉन स्टॉप 150 किलोमीटर चले, तो बाइक को थोड़ा रेस्ट दिया हुआ है। एकदम साइड में पार्क की हुई है, ताकि पीछे से ट्रक वक कोई भी आए तो उनको जाने में प्रॉब्लम ना होए। आराम से खड़ी है हमारी गाड़ी, आप देख सकते हैं कैमरे में। ये मैंने रिफ्लेक्टर अभी लगाया है, ताकि पीछे वाली गाड़ी को दिख सके कि आगे कोई छोटी सी गाड़ी चल रही है। मिल चुके हैं, कुछ आधे घंटे के लिए आगे पीछे हो गए थे। मैं आगे, भाई पीछे, फिर बाद में ये भाई आगे, मैं पीछे। ये देखो, कोई हेलमेट कुछ नहीं, और ये कैसे चल रहे हो, हम लोग कैसे चल रहे हैं। भाई देखिए कैसी जगह है उमरगांव की। वहाँ पे तो जितनी बड़ी बड़ी शूटिंगें होती है ना, जो महाभारत की, रामायण की, वो सब यहाँ पे ही होती है उमरगांव में। जगह जरा आप जगह का ये मज़ा लीजिए, कैसी जगह है। मैं तो खाली आपको यही फील कराना चाहता हूँ कि ट्राई आप ही कर रहे हैं। ये सारे चीज़ें कैप्चर करके आपको देना चाहता हूँ। अभी अर्जुन भाई लीड कर रहे हैं हमको, बीच में हम करते, कभी अर्जुन भाई करते हैं। दोनों मिलके चले गए तो काम होएगा, जैसे राम और लक्ष्मण।
अर्जुन भाई आगे, हम अर्जुन भाई के पीछे। कट है कलकम बो आलो पहला कलकम हनुमान जी बा आलो। हाँ हाँ देखो भाइयों क्या सीनरी है। क्या है वापी में। अभी हम लोग बीच पे चले गए। वो बीच है लेकिन गोवा जैसा नहीं है, संस्कारिक है। वहाँ पे महाभारत की, रामायण की सब शूटिंगें होती है और श्री कृष्ण लीला की। आज भाई आपको एक जगह दिखाता हूँ। चौपाटी, ये देखो दरिया। यहाँ पे खाने पीने का सब सुविधा, गोला वोला सब मिलता है यहाँ पे। अरे हमारे परवीन भाई क्या खाने आए लगता है। उस साइड में महाभारत की और रामायण की शूटिंग होती है। जो आपको दिखाते हैं ना आश्रम वाला भाग, वो भाग है सामने वाला। जो सेतु बांधे राम जी, ये वाला भाग साइड है। तो वापसी जाने का टाइम आ गया है। बस सब चीज़ें चेक कर ली। चलो दोस्तों रिटर्न निकलते हैं अभी। और देवा चल मैं हालो, बाबा ने याद कर दिए। चलो चलो दोस्तों।